वाओ करो, वाओ वाओ करो, वाओ करो। ओय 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 अल्लाह ओय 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 इधर ओय इधर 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 है। वहाँ कौन है ओय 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 ओ मम्मा ओय डर गई, मम्मा डर गई। ओय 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 ये कौन सा भूत है जो जा ही नहीं रहा है? हैं, ये कौन सा भूत है जो नहीं जा रहा है? ये भूत ब्लैंकेट खा रहा है। अच्छा माओ बन के दिखाओ, इधर आओ। कैसे माओ तुम बन बन के के दिखाओ। दिखाओ ओय अल्लाह आप बनो, आप बनो, आप। बाबा नहीं, आप। दाएं मम्मा के लगाओ, मम्मा के लगाओ। नहीं निकल रहा। अब आएगा, अब आएगा, पकड़ो। मम्मा के लगाओ। मच्छर काट रहे हैं तो चलो इसकी हेल्प करना। तो दाएं मम्मा के लोशन लगाओ और अच्छे से लगाना कि मच्छर ना काटे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। होपफुली आप लोग खैरियत से होंगे और विंटर्स को खूब इंजॉय कर रहे होंगे। तो जी इस वक्त टाइम मेरे लगाने हैं लोशन, तो आपसे कर लेते हैं थोड़ी सी बात। आज की जो आपने लगा दिए, मच्छर तो नहीं टाइटल है वो काटेंगे पढ़ मम्मा लिया को? होगा, तो वीडियो के बीच में लास्ट में हम आपके साथ एक रेमेडी, सीक्रेट दिखाएं, रेमेडी जो मैं टाइम के लिए करती हूँ यहाँ वो पे भी शेयर कर लगाओ। दूँगी। मे बी कि आप में से बहुत सारे लोग उसको पहले से जानते हों, बट वो इंस्टेंट रिलीफ कफ रेमेडी है, तो लास्ट में ट्राई कीजिएगा। यहाँ टाइम ज़रा लोशन लगा के फारिग हो जाए तो देखते हैं कि क्या करते हैं। हल्का सा हाथ पे निकालो मम्मा के, मम्मा के, मम्मा के, अपने नहीं, मम्मा के। बस बस। आज हम कहीं बाहर गए थे तो वापसी में ज़ाइम बिल्कुल ज़िद करने लगे थे कि आइसक्रीम खानी है। तो उस वक्त तो अगर हमें लेट हो रहा था तो हम आ गए थे, तो रात के टाइम मैंने इन्हें आइसक्रीम मंगवा दी थी। छोटी छोटी ख्वाहिशें होती हैं बच्चों की जिन्हें रद्द नहीं किया जा सकता। हाँ, आइसक्रीम ठंडी है पर डॉक्टर्स कहते हैं कि इसकी तासीर गर्म है। वल्लाह आलम इसके पीछे क्या स्टोरी है। तो इन्होंने आइसक्रीम मांगी थी तो मैंने इन्हें दे दी। इस वक्त अपने आइसक्रीम के साथ कार्टून को एंजॉय कर रहे हैं। आइसक्रीम बिल्कुल भी मज़े की नहीं थी, मुझे तो खैर बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। वैसे ज़ैम को मैंगो फ्लेवर पसंद है और इस वक्त ये चॉकलेट खा रहे हैं। वेल, अब आइसक्रीम तो खा ली है कफ़ में, फ्लू में, तो अब हम देंगे इनको वो रेमेडी जो मैंने आपको बताई है इनको खांसी में जो मैं देती हूँ। ऑनेस्टली ज़ैम कभी भी खाने पीने के पीछे ज़िद नहीं करते किसी किस्म की, तो आज इन्होंने मुझसे फरमाइश की तो खैर मैं मुझे मना करना मुनासिब नहीं लगा। आई नो कि मौसम बहुत ज़्यादा ठंडा है और ज़ैम को कफ़ भी है, फ्लू भी है, मे बी के फ़ीवर बन सकता था, लेकिन एहतियात ज़रूरी होती है। मैंने अगर इनको आइसक्रीम दी तो मैंने इसके साथ साथ इनको फ़ौरन रेमेडी कर दी ताकि आइसक्रीम इनको असर ना करे। तो रेमेडी की तरफ चलते हैं। इसके लिए हमने सबसे पहले लौंग को डायरेक्ट चूल्हे पे मैंने फ्लेम ऑन करके जला लिया था थोड़ा। अब मैं इसको पीस लूँगी और पीसने के बाद हाफ़ पाउडर मैंने ले लिया है, हाफ़ पाउडर मैंने सेव कर लिया है नेक्स्ट टाइम के लिए। अब मैंने शहद गरम कर लिया है हल्का सा बिल्कुल, और शहद से मैंने स्पून चेंज कर लिया है, गरम वाले स्पून से शहद ठंडे स्पून में कन्वर्ट करके मैंने दोनों को मिक्स कर लिया है। ठीक है, इसमें सिर्फ शहद है और वो पिसी हुई लौंग का पाउडर। अब ये मैं ज़ाइम को दूंगी, बिल्कुल लाइट सा गर्म है, बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं करिएगा, स्पून चेंज करना मत भूलिएगा। तो होपफुली ये आपके लिए इफ़ेक्टिव रहेगा खांसी में। तो वीडियो को यहाँ करते हैं एंड अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, ज़ाइम को अपनी दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़।